बहुत दूर तक जाना पड़ता है सिर्फ ये जानने के लिए कि नजदीक कौन है। चला थोड़ा सुकून से जिया जाए, जो जो दिल दुखाते हैं उनसे दूर रहा जाए। वक्त हालात देखकर बदलता है और अपने मौका देखकर बदलते हैं। बुरा करने का विचार आए तो कल पे डालो, अच्छा करने का विचार आए तो आज ही कर डालो। पीठ को हमेशा मजबूत रखनी चाहिए, क्योंकि शाबाशी और धोखा दोनों पीठ पीछे से ही मिलते हैं। सच्चे इंसान को झूठे इंसान से अक्सर ज्यादा सफाई देनी पड़ती है। सच को तमीज ही नहीं बात करने की, झूठ को देखो कितना मीठा बोलता है। परखो तो कोई अपना नहीं, समझो तो कोई पराया भी नहीं। कई बार मन करता है कि हार मान लो, लेकिन बाद में याद आता है अभी तो मुझे बहुत सारे लोगों को गलत साबित करना है। ये वो समय है जहां मासूमियत को बेवकूफी समझा जाए। अपनी उम्र और पैसों पर कभी घमंड मत करना, क्योंकि जो चीजें गिनी जा सके वो यकीनन खत्म हो जाती है। मेरी मंजिल मेरे करीब है इसका मुझे एहसास है। अपने इरादों पर कभी घमंड नहीं मुझे, ये मेरी सोच और हौसले का विश्वास है। आधी जिंदगी गुजार दी हम सब ने पढ़ते पढ़ते, और सिखाया एक दूसरे को नीचा दिखाना। जीवन में इतना तो संघर्ष कर लेना चाहिए कि अपने बच्चे का आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए दूसरों का उदाहरण ना देना पड़े। दूसरों का बुरे वक्त पर हंसने वालों, वक्त जब भी शिकार करता है तो वो हर दिशा से वार करता है। माँ बाप की नसीहत सबको बुरी लगती है, लेकिन माँ बाप की वसीयत सबको अच्छी लगती है। उम्मीद हमें कभी भी छोड़कर नहीं जाती, बस हम ही उसे छोड़ देते हैं। कदर करने वालों को हमेशा वे कदर लोग ही मिलते हैं। ना किसी के अभाव में जियो, ना किसी के प्रभाव में जियो, ये जिंदगी है आपकी, आप अपने स्वभाव में जियो। जिंदगी की रेस में जो लोग आपको दौड़कर नहीं हरा पाते, वही आपको तोड़कर हराने की कोशिश करते हैं। ऊपर वाला मौज में आए तो सरताज बना देता है, और जरा सी नजर फेर ले तो मोहताज बना देता है। अपनी जिंदगी से कभी नाराज मत होना, क्या पता जैसी जिंदगी दूसरे लोगों का सपना हो। बहुत मजबूत हो जाते हैं वो लोग जो लोग अंदर से टूट जाते हैं। अपनी जिंदगी को इतनी सस्ती मत बनाओ कि 2 कौड़ी के लोग खेल कर चले जाए। मैं जानता हूं कि मैं खुश सोचता हूं कि वो कभी कोई चीज बेकार नहीं बनाता। परखता रहा उम्र भर ताकत दवाओं की, दंग रह गया देखकर ताकत दुआओं की। प्रभु कहते हैं तू सोने से पहले सबको माफ कर, मैं उठने से पहले तुझे माफ कर दूंगा।